हेलो गाइस, मैं हूं मुकेश मीना और आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूं भारत की सबसे खूबसूरत ट्रेन मोनोरेल जो मुंबई की शान है। इस शानदार ट्रेन का पूरा एक्सपीरियंस आपके लिए कैप्चर किया है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और अगर आप मेरे YouTube चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही मजेदार और इंफॉर्मेटिव वीडियो मिलते रहें। चलो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं इस शानदार सफर पर। ट्रेन फायर।